देखिए, सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन लगभग काफी घरों में ये लोग रखते हैं कपड़े की धुलाई के लिए, लेकिन लोग परेशान रहते हैं चूहों से। चूहे इसके अंदर घुस के सारे वायर को डैमेज कर देते हैं, और इसके बाद वायर के अलावा और बाकी इस सिस्टम को जो है ये काट देते हैं, चूहे नुकसान कर देते हैं। देखिए, ये चूहा जो है पूरा अलग कर दिया है काट के, यहाँ से ड्रेन पाइप ये है, ये काट दिया है। तो इसमें जो है हम बहुत परेशान थे चूहे से, तो इसको बचाने के लिए देखिए इस पे हम ये जाली लगा दिए हैं, जाली से एकदम पैक कर दिए हैं। तो इस तरह से वॉशिंग मशीन में चूहे से अगर परेशानी है तो आप जाली इसको लगा के एकदम सुरक्षित कर सकते हैं।